बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपको आज बताने लगी हूँ खांसी का नुस्खा। बहुत ही बहुत ही ये ना मुफीद नुस्खा है, मेरा खुद आजमाया हुआ है। इसके लिए मैंने ली है ये 1.5 टीस्पून लिया मैंने शहद का, और 1 मैंने टीस्पून लिया है काली मिर्च का। उस पे पिसा इसको मैंने ना खुद पीसा है। तो ये टुकड़ा मैंने लिया है अदरक का, इसको मैं छील के ना तो इसको मैं कूट लूँगी। इस तरह से ना आपने ना कूट लेना है, किसी भी हमाम दस्ते में डाल के, किसी कुंडी में डाल के। तो जहाँ आप कद्दूकस के साथ आप उसको ना उसको ग्रेटर कर लें। इसके बाद कूटने के बाद इसका ना जूस निकालना है। ये अदरक को मैंने ना कूट के ना तो उसका ना जूस निकाल लिया है। उसको वैसे उसको मैंने हाथों से मैं उसको मसला है और उसका सारा जो जूस है ना वो निकल आया। इसमें तकरीबन ये भी ना 1 टीस्पून बनता है। इसको इसमें मिक्स कर लेना है शहद में, और साथ ही इसमें डाल देनी है वो जो काली मिर्च है ना वो, ये। तो इस तरह से इसको कर लेना है मिक्स, और इसे ऐसे चम्मच के साथ ना इसको ना ऐसे खाना है, ऐसे। इंतहाई ये बेस्ट नुस्खा है, मेरा खुद आजमाया हुआ है। मुझे जब भी खांसी लगे, कितनी भी ख़तरनाक पुरानी खांसी हो, तो यही इस्तेमाल किया जाता है। हमारे पूरे ख़ानदान में भी यही, घर में भी यही इस्तेमाल किया जाता है। और अल्हम्दुलिल्लाह 1 दिन में 2 दिन में इसको इस्तेमाल करने से जो खांसी है ना वो ख़त्म हो जाती है। कैसा भी कोरोना हो, कैसी भी हो, तो ये कोरोना के दिनों में भी हमने माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह इसी को इस्तेमाल करते रहे हैं। और हम तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हम तो बचे रहे हैं हर किस्म के कोरोना से। तो ये जिसका ये नुस्खा है वो तो इस दुनिया में नहीं रहे। अल्लाह पाक उनको जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए, आमीन। वो भी बहुत बड़े ना हकीम थे। तो आप भी आजमाएं। सर्दियों में अक्सर खांसी लग जाती है, फ्लू हो जाता है, तो फिर नमूनिया होने का ख़तरा होता है। नमूनिया जो होता है, कोरोना भी नमूनिया की एक किस्म है। तो ये बहुत ही मुफीद है। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक का बटन प्रेस कर देना और सब्सक्राइब भी कर देना। जज़ाकल्लाह खैर। और आगे भी शेयर कर देना, ये भी सदका जारी है।